हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आशा करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। बहुत दिन के बाद फिर एक नया वीडियो के साथ मैं आपका दोस्त देवजीत सोम आप लोगों के साथ। कुछ दिन पहले मैंने एक नया गाड़ी खरीदा हूँ, दैट इज टाटा अल्ट्रोज XZ। हम लोगों ने डिसाइड किया है, अगर गाड़ी ले ही लिया है तो जाना है, पूजा करवाना है, उसके बाद लॉन्ग ड्राइव जाना है, बहुत कुछ। तो चलो आज का वीडियो शुरू करते हैं। दरवाजा खोलने के बाद बैठ गया मैं अपने गाड़ी के सीट पर। अभी गाड़ी को लेकर चलूंगा सीधा पूजा करवाना है मातीपुर सुंदरी मंदिर। तो पापा के लिए वेट कर रहा था, तो पापा भी आ गया। तो मैंने सोचा था पापा पहले वाला सीट में बैठेगा, तो फिर पापा को कह रहे कि नहीं पहले वाला सीट में नहीं बैठेगा, पीछे वाला सीट में बैठेगा। तो मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं, बैठ जाऊँ। वो मेरे को विश्वास नहीं करता है। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं, मैं अच्छे से ड्राइव करके लेके जाऊँगा। अब पापा अगर विश्वास नहीं करता तो मैं क्या कर सकता। कोई बात नहीं, स्टीयरिंग तो मेरे हाथ पर ही है, मेरे को पता है कैसे चलाना है कैसे नहीं चलाना है। पापा के साथ मजा करते करते आगे पहुंच गए पेट्रोल पंप पर। फिर पेट्रोल डलवा के हम लोग रवाना हो गए अपना डेस्टिनेशन पर। तो हम लोग आके पहुंच गए हैं माताबाड़ी टेम्पल पर। वहाँ पे आने के बाद फूल का माला लगाना है गाड़ी पर। फिर पापा भैया जी को बोल रहा था कि कहाँ पे लगाना है, कैसे लगाना है, कैसे नहीं लगाना है। एक्चुअली बहुत ही अच्छा फील हो रहा था कि खुद का गाड़ी ले लिया, और इतना मतलब बहुत ही अच्छा लग रहा था कि टेंपल पे लेके आ गया और उसको पूजा करवाने। सच में बहुत ही अच्छा लगता है जब खुद का गाड़ी हो ना, तब बहुत अच्छा लगता है। फिर ये भैया आया है। आने के बाद भैया गाड़ी के टायर पर पानी डाल रहा था। फिर पापा और मैं दुकान से सामान ले लिया पूजा के लिए। फिर मैं और पापा जा रहा था मंदिर पर, लेकिन मंदिर जब जाते देखा कि इतना भीड़ है, आज बहुत भीड़ है। फिर ऊपर में त्रिपुर सुंदरी माँ का पूजा करने के बाद नीचे आया पंडित जी अभी आके गाड़ी का पूजा कर रहा था। मेरे पापा जी का नाम पूछ रहा था और हम लोग का जितने भी गोत्र वगैरह है सब कुछ पूछ रहा था। फिर पंडित जी बहुत अच्छे से पूजा कर रहा था। पूजा खत्म होने के बाद मैं और पापा दोनों मिलके आसपास घूम लिया। आज का वीडियो यहाँ पर ही खत्म करते हैं। फिर मिलते हैं और एक नया एपिसोड के साथ। और आप अगर मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू, बाय बाय।